हेलो फ्रेंड्स, Samsung Galaxy A54 5G एंड Samsung के कुछ मोबाइल पर रिसेंटली One UI अपडेट हुआ 6.0 से 6.1। अपडेट होने के बाद साउंड में एक प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। स्पीकर में डॉल्बी एटम्स का सपोर्ट हटा दिया गया। नया मोबाइल One UI 5.0 से आया था, देन अपडेट होने के बाद 6.0 हुआ था। तब भी स्पीकर में डॉल्बी एटम्स का सपोर्ट मिलता था एंड साउंड भी काफी लाउड था। लेकिन One UI 6.0 से अपडेट होकर रिसेंटली 6.1 हुआ, तब से डॉल्बी एटम्स का सपोर्ट स्पीकर में देखने में नहीं मिल रहा है। अब ये ओनली हेडफोन में ही सपोर्ट करेगा एंड मोबाइल में साउंड काफी कम हो गया है। पहले काफी लाउड था, लेकिन अपडेट होने के बाद साउंड बहुत खराब हो गया है। इस प्रॉब्लम को Samsung को ठीक कर देना चाहिए, क्योंकि नया मोबाइल में स्पीकर में डॉल्बी एटम्स का सपोर्ट मिलता था और अब अपडेट देकर हटा दिया गया, ये सही नहीं है।